अरे वाह, 1 2 3 4, यहाँ पे टोटल 4 बंदे आ रहे हैं, जिसमें से 2 प्रो प्लेयर है और 2 हमारी तरह अल्ट्रा मैक्स प्रो प्लेयर है। तो आज मुकाबला होने वाला है आईफोन एक्स और सैमसंग J2 मैक्स। और उतरते ही तुम्हारे भाई को मिल चुकी है खतरनाक वन टैप वाली गन, तो टेंशन नहीं लेने का, वन टैप नहीं मारूंगा। अरे क्या बात है, सामने पापा की परी भी आ गई। सीधी खड़ी रहे, वन टैप नहीं मारूंगा। अबे यार, मैंने पहले ही बोला था सीधी खड़ी रहे, वन टैप नहीं मारूंगा। अब तुक्के से लग गया तो मैं क्या करूं। अबे इधर कहाँ छुप छुप के आ रहे हो? कुछ नहीं यार, मैं तो ताजमहल देखने आया था। अच्छा आए हो तो अब लाल किला भी देख कर जाना।